बहुत ही शानदार क्वालिटी के बकरे हैं। क्वालिटी आपके सामने है, स्पॉट और चॉकलेटी 2 कलर के अंदर है। और किसी भाई को अगर चाहिए ये माल तो आप डिस्प्ले पर नंबर शो हो रहे कांटेक्ट कर सकते हो, विजिट कर सकते हो एक बार आप फार्म। और इनका बॉडी वेट है 20 से 25 केजी के समथिंग है। 4 से 6 मंथ के बच्चे हैं। क्वालिटी देखो आप, अच्छी क्वालिटी, अच्छी ग्रोथ के, अच्छी नस्ल के बच्चे हैं। कुर्बानी के लिए लायक बच्चे हैं ये। कांटेक्ट नाउ।